तो दोस्तों आप ये गलती कभी भूल के भी मत करना जो मैंने की है। रील पे बताया गया बिजनेस पे कभी भी भरोसा मत करना। आज से करीब 15-20 दिन पहले मैंने दोना पत्तल की सिंगल डाई 2 ऑटोमेटिक मशीन ली थी, जो कि आप सामने देख सकते हो। और मैंने दिन रात मेहनत करके अच्छा खासा माल भी तैयार कर लिया था। लेकिन अब जब मैं इसे मार्केट में बेचने जा रहा हूँ तो मुझे इसका दाम ही नहीं मिल पा रहा है। ये 6.25 इंची का चीला प्लेट बनाने में 31 रुपए सैकड़ा की मेरी लागत लग गई है। और मैं जब इसमें 1 रुपए प्रॉफिट मार्जिन ऐड करके 32 रुपए सैकड़ा बेचने मार्केट में जा रहा हूँ तो कोई लेने के लिए तैयार ही नहीं हो रहा है। अब आप बताओ यार कि कोई 1 रुपए की भी प्रॉफिट नहीं लेगा तो कोई कैसे बिजनेस कर पाएगा। आप देख पा रहे होगे कि इस मशीन में मोटर नहीं है, जबकि इस मशीन में है। इस मशीन में मोटर इसलिए नहीं है क्योंकि इस मशीन ने 15-20 दिन में मेरे दो मोटर चला दिए। एक मोटर क्रॉम्पटन का और दूसरा गोदरेज का। तो ये सबसे एक अलग परेशानी है यार। माल है अलग परेशानी है, मशीन है अलग परेशानी है। असली परेशानी तो मेरी ये है। आप देख सकते हो कि मेरे पास कितना कच्चा माल पड़ा हुआ है। अब इन माल का मैं क्या करूं।